हाई क्वालिटी साउंड इफेक्ट और बैकग्राउंड म्यूजिक, वो भी टोटली फ्री में। और आपको कभी भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं मिलेगा। और यहाँ से आप इजीली डाउनलोड करके अपने वीडियो में यूज कर सकते हो। चलिए बताता हूँ। इसके लिए वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र में pixabay.com सर्च कर लेना है और वो यहाँ से आपको थ्री डॉट पर क्लिक करके आपको बैकग्राउंड म्यूजिक या साउंड इफेक्ट पर क्लिक कर देना है। और फिर यहाँ से आपको जो भी बैकग्राउंड साउंड चाहिए उस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है।